से लेकर कहाँ से? पोजीशन ऐसी है, इमरजेंसी का मतलब होता है आपातकालीन व्यवस्थाएं सुचारू हो। पर इस आदमी को देखो यहाँ पड़ा है, यहाँ सारे डॉक्टर्स निकल रहे हैं, नर्सें निकल रही हैं और अदर स्टाफ निकल रहा है, कोई देख रेख ही नहीं है। जैसे पड़ा है ये वैसे ही पड़ा हुआ है। यहाँ की व्यवस्था बिल्कुल भी सुचारू नहीं है किसी भी प्रकार से। व्यवस्थाओं में बहुत धांधलेबाजी है। यहाँ के रेजिडेंटों की भी रिपोर्ट सही नहीं है, मिसबिहेव करते हैं लोग बहुत। रात में पेशेंट आ जाते हैं तो बहुत परेशान होते हैं। यहाँ पे एक काम भी चल रहा है, ये काई के नीचे बैठा है ये। सर ये यहाँ टीन शेड बन रहा है, उसके नीचे ये लेटा हुआ है, पर देखने वाला कोई नहीं है। कितना टाइम हो गया इसको? इसको हो गया हुआ सर 2 ढाई 3 4 घंटे हो गए होंगे। क्या सुबह से अभी तक कोई भी नहीं आया इसको देखने? कोई भी नहीं आया सर, ये जैसे पड़ा है वैसे ही पड़ा। कोई, आपका नाम बताओ। मेरा नाम राजीव जैन है।